अगर पेंगुइन का अंडा ठंडा हो जाए तो फिर उससे चूजा नहीं निकलता, लेकिन दिक्कत यह है कि एम्परर पेंगुइन अपना अंडा भयंकर सर्दियों में देते हैं। इसीलिए अंडे को बचाने के लिए पापा पेंगुइन उसे पैरों पर रखकर अपनी बॉडी हीट से उसका टेम्परेचर मेंटेन रखते हैं। लेकिन अब भी एक दिक्कत है कि सर्दियाँ इतनी ज्यादा ठंडी होती है कि एडल्ट पेंगुइन खुद इतनी सर्दी में सरवाइव नहीं कर सकते। इसीलिए वो लोग एक बहुत बड़ा झुंड बनाते हैं जिसमें सारे पेंगुइन बारी बारी एक दूसरे से अपनी पोजीशन बदलते रहते हैं, ताकि किनारे वाले पेंगुइन को भी सेंटर में जाने का मौका मिले और सब पेंगुइन ठंड से जिंदा बच जाए।